आज हम लोग जा रहे हैं कसोल। वेलकम बैक। सो आज हम लोग जा रहे हैं कसोल। तो कसोल से हम लोग पहले रिवर राफ्टिंग करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग होटल में चेक इन करने वाले हैं। लेट्स सी आज का दिन कैसे जा रहा है। हमारा बस लोड हो रहा है, हमारा सब लगेज सब लोड कर रहे हैं। उसके बाद फिर हम बैठेंगे बस में, फिर हम लोग कसोल के लिए निकलेंगे। चलो मेरे साथ। रिवर राफ्टिंग करने कितनी एक्साइटेड है। ओके से फर्क नहीं पड़ता। अरे भाई जिसने बन के किसका हाथ मौजा है कौन ना मिलेगा। अरे ऐसा करना बंद करते हैं। तो हम लोग अभी यहाँ पे रुके पैराग्लाइडिंग के लिए। हमारे सब लड़के पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं एक्सेप्ट आदित्य, क्योंकि उसकी फटी पड़ी है और मेरी भी। मैं भी नहीं कर रही हूँ और आदित्य भी नहीं कर रहा है। बाकी हमारे सब लड़के पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं। तो अभी मेरे पर्स लेने आई हूँ क्योंकि पेमेंट करना है, तो सबका पर्स मेरे बैग में है, तो वो लेके अभी चलते हैं। तो बहुत गंदी फटी पड़ी है मेरी, तो वो पैराग्लाइडिंग देख के फट रही है भाई। करेंगे कैसे हम। किती काढायचे 25 विथ वीडियो। अभी ये सब बंदे मौत के कुएं में जा रहे हैं भाई। मेरी तो फट रही है, इन लोग को देख के फट रही है कि ये कैसे करेंगे पैराग्लाइडिंग। देखते हैं। मैं तो नहीं जा रही भाई, मैं तो नहीं जा रही, इन लोग सब जा रहे हैं। रिवर राफ्टिंग करने के लिए और आई एम रियली एक्साइटेड टू डू दिस बिकॉज मुझे कब से करने का था। तो अभी हम लोग जाएंगे, नीचे उतरेंगे, रिवर राफ्टिंग करेंगे। फ़ोन अलाउड नहीं है तो मैं कैप्चर नहीं कर पाऊँगी, अगर बट गोप्रो रेंट होता है तो हम लोग वो करेंगे। फिर आप लोग उसका भी वीडियो ऑब्वियसली देखोगे, मैं डालूंगी फॉर श्योर। फिर यार चले जाते हैं रिवर राफ्टिंग नाम बता देना। ओके, My name is Sakshi. Okay, your name? Hello. My name is Vansh. My name is Omkar. My name is Sanchi. We do this every time. Seasons change and our love went cold. Feed the flame 'cause we can't let go. Run away, but we're running in circles. Run away. I dare you to do something. Let's go. जंप करो। यस, गुड वन। रिलैक्स। हे रिलैक्स। आराम से ब्रो, आराम से जाओ। आप भी जाओ यार। देखो ब्रदर, खड़े नहीं होना है। मैम डोंट ट्राई टू स्टैंड अप। ओके, यू लीन योर बॉडी, लीन योर। सो जाओ भाई, सो जाओ। देखो थोड़ा सा इधर। हेलो ब्रो। गाइस, ब्रदर यू गुड। इसको छोड़ो, इसको पकड़ो, रिलैक्स हो जाओ, डूबते नहीं है। चलो रेडी है? ओके 3 2 1 गो। इधर ही नहीं जाना था ना।
आराम से इधर आ जाओ. काय नाही पकड़ के आओ, हाईट पकड़ देख के आओ. हाईट देख नीचे तक देख नीचे जा जास्त नाही पानी के साथ ही जा रही है वो इधर नहीं खड़े हो पाएंगे मैम. जो मी साऊथ इंडियन आहे मी यांच्याकडून येऊन मी मराठी ट्राय करते बोलताना गाइस अरे कहना क्या चाहते हो? अरे ठंडी चढ़ा ठंडी में बात नहीं कर पा रही हूँ रिवर राफ्टिंग के लिए हम लोग आ गए हैं अभी आप देख रहे हो कि कितना मजा आया लाइक बहुत ज्यादा आ रहा है पानी एकदम आ रहा है हम पे ठंडी लग रही है ना पानी में डूब गया था बट दिस वाज सो सर आफ्टर फुल राइड. ओके लास्ट बाय बाय कर देना. बाय बाय कर दो. बाय बाय. सीख लिया उसका भाषा. Three hours later. तो हम लोग अभी कसौल पहुंच गए जहाँ पे हम लोग कैंपिंग बूथ्स में सोने वाले हैं. यस और प्लस हम लोग कभी पहुंच गए हम लोग को पता ही नहीं चला क्योंकि हम लोग रिवर राफ्टिंग के बाद सो गए. उठ के मैं वंश को पूछ रही हूँ आ गया मेरे को तो लगा कि भाई जल्दी आ गया एक्सपेक्टेड नहीं था बट अच्छा कैसे हो गया थोड़ा अच्छा लग रहा है. रिवर राफ्टिंग के बाद बुरे लग गए. कैसा एक्सपीरियंस था रिवर राफ्टिंग का? गुड एवरेज. हमने 3-4 बार पानी में डुबकी मारा जम गया हम लोग जम गए भाई जम गया बहुत गंदा जम गया पर मजा हम लोग का जो रिवर राफ्टिंग वाला जो था ना ड्राइवर वो मस्त था चिल था बहुत मजा आया. So these are the camps that we're going to be staying in. बहुत प्यारे और हम लोग जहाँ पे रुके उसका नाम है कबीला लेक. बहुत सही है ये लाइक बहुत सही है बहुत ज़्यादा अच्छा है लाइक वाओ बहुत अच्छा लग रहा है मुझे यहाँ पे आके एक्चुअली नाइस आई लाइक इट. आपको नहीं सबको हाथ लगा देंगे और पैर नहीं करेंगे तो और हाथ लगा. मेरे को डर लगती है.